सुबह का समय था। ठंडी हवा चल रही थी। अचानक एक नन्हा सा बकरी का बच्चा जोर जोर से मिमियाने लगा। वो डर गया था। भीड़ में उसे अपनी माँ बकरी दिखाई नहीं दे रही थी। उसकी छोटी छोटी आंखों में आंसू थे। तभी दूर से माँ बकरी ने आवाज़ सुनी। वो भागती हुई आई, अपने बच्चे को सीने से लगा लिया। बकरी का बच्चा शांत हो गया। उसे समझ आ गया, माँ चाहे कहीं भी हो, अपने बच्चे को कभी अकेला नहीं छोड़ती। सीख: माँ का प्यार दुनिया